हेलो गाइस, आप देख सकते हैं मेरे हस्बैंड के हाथ में कबूतर है। ये कबूतर पता नहीं उड़ते उड़ते, छोटा सा बच्चा था, उड़ते उड़ते कहाँ से मेरे घर में आ गया। बहुत घायल था तो हम लोगों ने इसे पाल लिया। ये तो पाले हुए मुझे लगभग 6-7 दिन हो गया। देखिए अब इसका पंख भी कितना अच्छे से आ चुका है। मेरे हस्बैंड इसके साथ खेल रहे हैं। लेकिन मैंने उसका नीचे घर बना करके रखा है, वहाँ पे वो बहुत गंदा करता है। Thank you so much for watching.